चिंकी बनाने के लिए बोला इसका पैसा गिर गया। हाँ चलो वो लड़के ने आके मेरे को बोला, मैं बोले बेटा जा जॉन मामू को बोलना, बोलना अम्मी आ रही तो अम्मी दे दे। तो तुम उसको बोलो वट गया इधर हो गया, अरे वो वटेगा, वो क्या चोर चक्का है क्या जो तुम्हारा 150 रुपये का वट जाएगा? क्या वीडियो बना रहा है? ये कब आया? अरे तो ये पकड़ के छोड़ देना रे। दे दो तुम भी चारे का पैसा रोज का 100 रुपये। तुम्हारे नाम का एक बकरा पल जाएगा। ये लोग भत्ता खा रहे हैं जेल में, एक मेरा भी खा लेगा तो क्या होगा? अलग से भत्ते का पैसा तो लगेगा ना भाई। रमजान भर तो पट्टे भत्ता आ रहा हूँ मैं।